नमस्ते। आज दिल्ली में एनसीआर में पॉल्यूशन के कारण, मौसम बदलने के कारण लोगों को सर्दी, जुकाम, खांसी और अस्थमा की समस्या बहुत तेजी से बढ़ जाती है, या जिनको नहीं बढ़ती भी है तो उनको ब्रेथलेसनेस की भी समस्या का सामना करना पड़ता है। उसके लिए योग और नेचुरोपैथी में बहुत सरल और बहुत ही इफेक्टिव तरीके बताए गए हैं। अगर किसी को सर्दी जुकाम हो जाए, इवन हल्का फुल्का बुखार भी आ जाए, तो सबसे पहले काम जो करना है, प्रातःकाल उठते ही कुंजल की क्रिया करनी है। कुंजल की क्रिया बहुत सरल होती है, किसी भी एक्सपर्ट के माध्यम से सीखी जा सकती है। दूसरी क्रिया जल नेति है। जल नेति भी बहुत सरल है। गुनगुना पानी एक पॉट होता है, उसमें इस नाक से डालेंगे इससे निकलेगा, इससे डालेंगे इससे निकलेगा। ये दो क्रिया कर लें, सर्दी, जुकाम, बुखार दोनों की समस्या आपकी 50% खत्म हो जाएगी। अब जो बाकी बची, आपको 3 दिन गिलोय, अदरक, तुलसी, 1 लौंग, 4 काली मिर्च का काढ़ा सुबह और रात को सोने से पहले पीना है और ओढ़ के सोना है, अपने आप को कवर करके। अगर दिन में प्यास लगती है तो आपको गुनगुना पानी पीना है और चावल, केला, दही अवॉइड करना है 3 दिन। आप देखेंगे 3 दिन में सर्दी, जुकाम, वायरल खांसी आपकी लगभग 100% ठीक हो जाएगी। प्रयोग कीजिएगा, बताइएगा। नमस्ते, प्रणाम।